वो लोग अंदर तक घुस गए, उन लोग लेके गांव में जो है ना वहाँ पर वो लोग गांव वालों को वो मतलब चाइना में मिलेंगे करके उन लोगों को चाइनीज वो सब सिखा रहे हैं वहाँ। चाइना में तो एंट्री लेवल एंट्री तो लगा ली लेफ्ट राइट। अभी वहीं से अटैक करेगा। इंडिया में भी चाइना की आइटम कितनी बिकती है। हाँ, पर यहाँ पे लेबर बहुत सस्ता है चाइना में, वहाँ पे पॉपुलेशन कितना बिकने का वही रीजन ना कि देखो मेरे को कोई 5 रुपए का चीज मिल रहा है और 5 और 4 रुपए का, तो मैं 4 रुपए का लूंगा ना, 5 का क्यों लूंगा। वही चीज सेम। और आज आदमी का इतना पढ़ के लिखता है यार।